इससे आसान और टेस्टी नाश्ता कुछ भी नहीं हो सकता और साथ साथ ये हेल्दी भी है। सबसे पहले करना क्या, आपको 2 कप सूजी भिगोना है दही के साथ। उसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे दही डाल के। उसके बाद पानी डालेंगे, इसका बैटर बना लेंगे, ना ज़्यादा गाढ़ा ना ज़्यादा पतला। इसको 30 मिनट के लिए ढक के रख देंगे। फिर इसमें ऐड करना है बेकिंग सोडा, नमक, हरी मिर्ची, प्याज, टमाटर, धनिया की पत्ती और भी सब्जियाँ जो आपको पसंद हो। फिर उसके बाद जो अप्पे वाला पैन है उसको थोड़ा सा ऑयल से ग्रीस कर लेंगे, थोड़ा थोड़ा सा ऑयल डालना है और फिर इसको डाल के अप्पे के पैन में इसको ढक के थोड़ी देर के लिए पका लेंगे, जब तक ये ब्राउन ब्राउन नहीं हो जाता, थोड़ा सा ब्राउन। फिर इसको मूंगफली की चटनी या सॉस के साथ, टोमेटो केचप के साथ खाइए, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है और